الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ محمد کی آخری آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو مخاطب کر کے فرمایا اگر تم روگردانی کرو گے, اگر تم اپنے رب کی بات نہیں مانو گے, اپنے رب کے احکام پر نہیں چلو گے, تو اللہ رب العالمین تمہاری جگہ دوسری قوم کو لائے گا. ثم لا یکونوا امثالکم, اور یہ تمہاری جگہ آنے والی قوم تم جیسے نہیں ہوں. اس آیت میں امت کی غافل نسلوں کو متنبہ کیا گیا ہے. امت مسلمہ کی غافل نسلیں جو مقصد حیات سے غافل ہو جائے, دین سے دور ہو جائے, اللہ اور اس کے رسول کے حقوق اور اس کے تقاضوں کو فراموش کر دے, تو اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ ایسی نسلوں کے حق میں میری گرفت اور میری پکڑ اس صورت میں آتی ہے کہ میں ایسی نسلوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیتا ہوں, زمین سے ان کا نام و نشان ختم کر دیتا ہوں, اور پھر اس کی جگہ دوسری قوموں کو لاتا ہوں. اس کی جگہ دوسری قومیں آئیں گی, اس کی جگہ دوسری قومیں جنم لیں گی, جو آنے والی قوم ان جیسے نہیں ہوں. مطلب کیا ہوا؟ جس قوم کے اوپر جو ذمہ داری ہے, جس قوم کو جس جو کام جس کو سونپا گیا ہے, اگر کوئی قوم اگر کوئی انسان اس ذمہ داری کو ادا نہ کرے, اس کام کو صحیح طور پر انجام نہ دے, تو ہمیشہ سے اللہ رب العالمین کی یہ سنت رہی ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے انسانوں کو ختم کر کے پھر دنیا کے اندر انہی میں سے ایسے لوگوں کو پیدا کرتا ہے جو اپنی ذمہ داری کو صحیح طور پر انجام دیتے ہیں. میرے بھائیوں, اس وقت پوری دنیا کے جو حالات ہیں ہم میں سے ہر شخص واقف ہے, جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں ان حالات میں ہمارے لیے آپ کے لیے بہت سارے پیغامات ہیں میرے بھائیوں. اور مومن وہی ہوتا ہے جو گزرنے والے حالات سے سبق حاصل کرتا ہے. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم غور کریں, فکر کریں, سوچیں کہ کل تک ہم کہاں تھے, آج کہاں سے کہاں آ گئے, لمحے بھر میں کیا سے کیا ہو گیا, کتنے خواب ہم نے دیکھے تھے ہمارے سارے کے سارے خواب ادھورے رہ گئے, کتنی تمنائیں, کتنی آرزوئیں, کتنی خواہشات ہمارے دلوں کے اندر تھیں, وہ ساری کی ساری آرزوئیں پڑے کی پڑی رہ گئی. میرے بھائی, اپنے معاشرے میں ہم غریبوں فقیروں مسکینوں کو کل تک دیکھا کرتے تھے, بھوکے لوگوں کو دیکھا کرتے تھے, لیکن غریبی کیا ہوتی ہے, فقیری کیا ہوتی ہے, مفلسی کیا ہوتی ہے, بھوک کی شدت کیا ہوتی ہے, پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے ان
इंसान क्या से क्या कर सकता है, एक गरीब इंसान के दिल का दर्द कैसा होता है, गुजरे हुए दिनों में हर इंसान ने अच्छी तरह जान लिया, सबको मालूम होगा, क्योंकि चंद महीनों में हर तरह के नुकसान से जो इंसान गुजरा है और उसके नतीजे में कल तक जो इंसान दुनियावी एतबार से आसमान की बुलंदी पे था मेरे भाइयों, आज वो जमीन में दफन हो चुका है। कितने हंसते खेलते घराने फाका कशी पे मजबूर हो गए, रूखी सूखी खाने पर मजबूर हो गए। कल तक जो दूसरों को तआवुन दिया करते थे, जिससे दूसरे लोग तआवुन लेने के लिए आते थे, मेरे भाइयों आज वही लोग खुद तआवुन के मुस्तहिक हो गए। जिनके घरों के सामने कल मिस्कीनों की लाइन लगती थी, गरीबों की लाइन लगती थी, मजबूरों की लाइन लगती थी, मोहताज लोग उनके दर पे आते थे कि कुछ ना कुछ मिलेगा, आज यही बेचारे एक वक्त की रोटी खाने के लिए परेशान। मेरे भाइयों, इन हालात में एक मोमिन का रोल क्या होता है, इन हालात में मोमिनाना किरदार क्या होता है, एक मोमिन को क्या करना चाहिए, मोमिन का अमल कैसा होना चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इसी की तरह इशारा करते हुए मोमिन की अलामत और पहचान बतला दी। तिर्मिज़ी शरीफ की रवायत है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने हदीस के रावी हैं, बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यहमदु वला यहज़ुनु वला यहज़ुनु, मुसलमान मुसलमान का भाई होता है, ला यहज़ुनु, मुसलमान मुसलमान को धोखा नहीं देता, मुसलमान मुसलमान के साथ गद्दारी नहीं करता, मुसलमान मुसलमान के साथ फरेबकारी और अय्यामी मक्कारी नहीं करता, वला यहज़ुनु, मुसलमान अपने मुसलमान भाई के साथ झूठ नहीं बोलता, वला यहज़ुनु, मुसलमान अपने मुसलमान भाई को बेसहारा नहीं छोड़ता। अल्लाह अकबर, क्या अलामत बतलाई है। अगर हमारा हमारे माशरे का हमारे समाज का हमारा दीनी भाई, चाहे वो अपना भाई हो, चाहे अपना खुले रिश्तेदार हो, चाहे हमारा दीनी भाई हो, इस्लामी भाई हो, अगर वो परेशान है, अगर वो मुसीबत में है, तो दूसरे मुसलमान की जिम्मेदारी होती है मेरे भाई हो, हम उनका सहारा बनते हैं, हमें उनकी जरूरियात को उनके साथ खड़े रहना है, हमें उनकी जरूरियात को पूरी करना है। और इस वक्त हालात की मार से कितने लोग बेसहारा हो गए, कितने लोग मजबूर हो गए मेरे भाइयों, हम आला अच्छी तरह जानते हैं। खास तौर पर वो लोग जो पहले से ही मकबूज थे, जो किराए के मकान पे रहते थे, किराए की दुकान में छोटा मोटा कारोबार करते थे, ऐसे लोग कई तरह के बोझ के नीचे दब गए। अपना पेट पालना है, अपने बच्चों का पेट पालना है, कर्जदारों को देना है, दुकान और मकान का किराया अदा करना है, कारोबार ठप है, आमदनी कुछ नहीं है, अखराजात सारे हैं। ऐसे हालात में करे तो करे क्या, लाए तो लाए कहां से। ऐसे मौके पर हमारे बहुत सारे मुसलमान भाई काबिल तारीफ, जिन्होंने मोमिनाना किरदार अदा किया, यहां पे किराएदार का किराया माफ कर दिया, अल्लाह काबिल तारीफ। ऐसे ऐसे भी भाई हैं जिन्होंने माफ तो नहीं किया पूरा, लेकिन तख़फ़ीफ़ करके आधा जरूर कर दिया। लेकिन इन्हीं में कुछ ऐसे लोग भी हैं मेरे भाइयों, जिनका तेवर पहले जैसा था आज भी वैसा ही है, सर पे सवार है, लाते दे लाते दे लाते दे। मेरे भाई, अगर आप माफ नहीं कर सकते, अगर आप तख़फ़ीफ़ नहीं कर सकते, अगर आप आधा नहीं कर सकते, तो इतना तो कर सकते हो, सामने वाला मजबूर है, परेशान है, बेसहारा है, कम से कम मोहलत तो दे सकते हो, छूट तो दे सकते हो, फला महीने में दे देना, इतने दिन के बाद दे देना, इतना तो कर सकते हो, ये भी नहीं कर सकते। कैसी फजीलत आई है ऐसे लोगों के बारे में जो मजबूर को, परेशान हाल लोगों को, बेसहारा लोगों को मोहलत देते हैं। हदीस की हर किताब का अंदर ही हदीस आपको मिल जाएगी, उन तमाम रिवायत का खुलासा आपके सामने बयान करता हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पिछले लोगों में बहुत मशहूर रिवायत है, पिछले लोगों में एक ताजिर था, मालदार था, कारोबार करता था, बेसहारा परेशान लोग उनके पास
थोड़ा छूट दे दो। जब ये इंसान मर गया तो इस इंसान से हिसाब लिया गया कि भाई तूने दुनिया के अंदर कोई नेक काम किया है। उसने कहा गया याद कर, और रवायत के अंदर है कि उसको याद दिलाया गया। उसने कहा कि हाँ मैं कोई नेक काम तो नहीं करता था, इतना जरूर था अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे मार दे रखा था, मैं ताजी था, तिजारत करता था, लोगों से लेन देन करता था। जब मुझसे कोई इंसान कर्ज ले जाता था और मुझे मालूम होता कि उसको कर्ज का इंतजाम नहीं हो पाया है, मोहताज है, मैं उसको माफ कर देता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा अल्लाह तू तो मेरा बंदा है, मैं तो तेरा रब हूं, मैंने एक रहमत दुनिया के अंदर भेजा है, उस रहमत का इतना नतीजा, और मेरे पास तो 100 रहमतें हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तूने दुनिया के अंदर मोहताजों को, मजबूरों को, लाचारों को, फकीरों को, मुफलिसों को, मिस्कीनों को, गरीबों को तूने माफ करवा दिया, जा आज तेरे पास कोई खास नेकी तो नहीं है, मैं सिर्फ इसी नेकी की वजह से तुझे माफ करवा देता, जा जन्नत में दाखिल हो। क्या फजीलत है मेरे भाई। इसी तरह एक हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मुस्नद अहमद की रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान किसी दूसरे इंसान को कर्ज देता है, जैद ने बकर को कर्ज दिया, तो गोया जैद को रोजाना कर्ज दी हुई रकम के बराबर अजर और सवाब मिलता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि नहीं, उसको कर्ज दी हुई रकम को दुगना अजर मिलता है। 100 रुपया दिया तो गोया उसको 200 रुपये का अजर मिलता है। सहाबी ने पूछा, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने तो फरमाया कि उसको जितना उसने कर्ज दिया है उतना अजर मिलेगा, और अभी आप फरमा रहे हैं कि उसका दुगना अजर मिलेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील बयान की, कहा मेरे भाई अगर एक इंसान किसी दूसरे इंसान से कर्ज लेता है, वक्त मुतय्यन करता है, तारीख मुतय्यन करता है, महीना मुतय्यन करता है, दिन मुतय्यन करता है, इतने दिनों के बाद, इतने महीनों के बाद अपनी तारीख को माल को वापस लौटा देगा। राजी कहा इस मुद्दत के दरमियान जैद ने बकर को दिया, जैद को इतना अजर मिल रहा है जितना कि वो उसको रकम दे रखा है, बोले वो अल्लाह के नाम इतना रकम उसने सदका कर दिया। कहा कि दूसरी बात क्या मतलब, कहा कि ये जो दिन तारीख और महीना मुतय्यन है, इस महीने और दिन के गुजरने के बाद अगर जैद फिर भी बकर पे सख्ती नहीं कर रहा है, मोहलत दे रहा है, तो जैद को इतना अजर मिल रहा है गोया उसने 100 रुपये देकर 200 रुपये उसको रोजाना अजर और सवाब मिलता। क्या फजीलत है मेरे भाई। हमारी रकम अपनी जगह मौजूद है, आज नहीं कल हमें मिलनी है, लेकिन सिर्फ एक मोहलत की वजह से, मजबूर को के साथ आसानी और मर्जी करने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितना बड़ा अजर रखा कि आपने 100 रुपया दिया, आपका वो पैसा आज नहीं कल आपको तो मिल जाएगा, लेकिन आपका पैसा आपके पास रहते हुए इतना अजर मिल रहा है, बोले कि 200 रुपया आपने अल्लाह के रहम सदका कर दिया। और आगे चलिए, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, सहाबी रसूल अबू यसर रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं अपने बारे में कि मैंने एक शख्स को कर्ज दे रखा था, जब वक्त गुजरने के बाद वो मेरा कर्ज वापस नहीं किया, मैं उनके घर पे पहुंचा, जाकर घर पे आवाज दी, उन सहाबी की बात अबू यसर रजी अल्लाह तआला की बात सुनने के बाद वो आदमी अपने दूसरे घर में जाकर छुप गया। बाहर निकलना चाहिए, अपने कर्ज का मुतालबा करने गए थे, इनकी बात को सुनकर दूसरे कमरे में जाकर छुप गए। घर के अंदर से उस इंसान का, उस शख्स का बेटा निकला, इन्होंने पूछा भाई तेरा अब्बा कहाँ है, कहा है तो वो घर के अंदर ही, लेकिन आपकी बात सुनकर, आपकी आवाज सुनकर वो दूसरे कमरे में जाकर छुप गया।
उन्होंने कहा भाई मुझे मालूम हो गया है तुम घर के अंदर ही हो, निकलो। जब उसने जाना कि मेरे बेटे ने कह दिया है कि मैं घर के अंदर ही हूँ, बेचारा मजबूर होकर शर्मिंदा होकर सर झुकाए हुए सहाबी रसूल अब्दुल यसर रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने आकर खड़े हो गए, कहा कि तूने मेरा फर्ज़ ले रखा है, तुझे मेरे घर पे आना चाहिए, यहाँ देख मैं तेरे घर पे आया हूँ, मैं आवाज दे रहा हूँ, मेरी आवाज सुनकर तुम्हें बाहर निकलना चाहिए, मेरी आवाज सुनकर तुम छुप गए। उसने कहा देखिए मैं इसलिए नहीं छुपा आपके घर से, मैं इसलिए छुपा हूं कि मैं आपके सामने आऊंगा मुझे झूठ बोलना पड़ेगा। अल्लाह झूठ से कितना परहेज था, आज झूठ के बगैर तो हमारा कोई काम ही नहीं चलता। जो जितना बड़ा झूठ बोल ले उतना बड़ा माहिर और अच्छा इंसान हमारे माशरे में माना जाता है, उतना अकलमंद इंसान माना जाता है। कहा मैं इसलिए नहीं आया आपके पास कि मुझे आपसे बात करने में झूठ बोलनी पड़ेगी। बात दरअसल यह है आपसे जो वादा मैंने किया था उस वादा के मुताबिक रकम का इंतजाम नहीं हो पाया, मैं आपको वापस नहीं कर सकता, इस वक्त मैं खुद ही बहुत ही मोहताज हूं। सहाबी रसूल ने कहा कि तू मोहताज? कहा अल्लाह की कसम खा। उसने कहा अल्लाह की कसम इस वक्त बहुत मोहताज हूं। सहाबी रसूल ने उस आदमी से तीन बार कसम उठवाई, तीन बार कसम उठवाने के बाद उन्होंने कहा कि अगर तू वाकई मोहताज है तो सुन। अपने गुलाम को बुलाया, जिस कागज को वो लिखा हुआ था उस खाते को फाड़ के उसके सामने फेंक दिया और कहा देख अगर तू मोहताज है, अगर हो जाए तो वापस कर देना, ना हो माफ, हो जाए इंतजाम वापस कर देना, अगर ना हो तो माफ है, मैंने तुझे माफ कर दिया। इतना कहने के बाद अब उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुना। उन्होंने कहा मेरे भाई मैंने अपनी आंखों से देखा है, अपने कानों से मैंने सुना है और मेरे इस दिल में याद रखा है। मैंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जो इंसान दुनिया में तंग दस्त को मजबूर को मोहलत देता है या उसका कर्जा माफ फरमा देता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हश्र के मैदान में कल कयामत के दिन उसको अपने अर्श के साए में जगह देगा। जिसने दुनिया के अंदर तंग दस्त को मोहलत दी, हश्र के मैदान में अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अपने अर्श का साया देगा। आपको भाई क्या फजीलत है, कितनी बड़ी अजमत है। उसके बावजूद आज हमारे माशरे में मेरे भाइयों कितने मजबूर लोगों के साथ जुल्म हो रहा है, लोग जालिम बने बैठे हैं, जरा सी मोहलत देने के लिए तैयार नहीं। मेरे भाई अगर आप माफ नहीं कर सकते कम से कम छोड़ दो, छोड़ नहीं सकते थोड़ा मोहलत तो दे दो। कैसी कैसी फजीलत अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाई। एक और हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल ने फरमाया यतीमों बेवाओं की खबरगिरी करने वाला, यतीमों बेवाओं मुस्किनों की खबरगिरी करने वाला कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले की तरह। और रावी ने यह भी बयान फरमाया या अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस रोजेदार की तरह है जो हमेशा रोजे रखता है, या ये भी फरमाया कि उस कयाम करने वाले इंसान की तरह है जो गोया रात को हमेशा कयाम करता है कभी थकता नहीं। आप किसी मिस्कीन के किसी यतीम के सर पे हाथ फेरे शफ़क़त का मोहब्बत का, किसी बेसहारा की मजबूरी में उसके साथ खड़े हो जाए, कोई बेवा है यतीम है कोई किसी भी तरह की इमदाद लेकर आप उसके घर की तरफ जा रहे हैं, आपको तो ऐसा लग रहा है कि मैं फलाह के घर की तरफ जा रहा हूं, लेकिन अल्लाह की नजर में मेरे भाई आप ऐसे हैं गोया आप अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले की तरह। आप यतीम के पास जा रहे हैं अल्लाह की नजर में ऐसे हैं कि आप अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए जा रहे हैं।
उस रोजेदार की तरह है अल्लाह की नजर में जो कभी रोजा नहीं छोड़ता गोया हमेशा रोजा रखता है, उस इंसान की तरह है जो गोया रात भर तैयार करता है। मेरे भाइयों, इस तरह की फजीलत, इस तरह की अजमत हमारे और आपके लिए मौका है सवाब हासिल करने का, अजर हासिल करने का। हमारे माशरे में जो बेसहारा है उसका सहारा बनिए, जो मजबूर है उनका साथ दीजिए, जो परेशान है उनकी परेशानी में उनके दुख दर्द में शामिल हो जाइए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको एक दूसरे का खैर ख्वाह बनाए, हम सबको एक दूसरे का हमदर्द बनाए, इस तरह की अहादीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे अंदर मोहब्बत पैदा फरमा दे, जो बीमार है उनको शिफा अता फरमा दे, जो परेशान है उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। जब तक जिंदा रहे इस्लाम का जिंदा रहे, जब हमारा खात्मा हो ईमान के खैर पे हो, वो मा बैना इल्ला अल्लाह।